ओके। हेलो गाइस, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत होंगे और मैं भी खुशहाल हूँ। वेलकम अगेन विद द न्यू वीडियो। सो गाइस, अभी हम लोग जा रहे हैं स्कूल के एडमिशन लेने और ये रही रोशनी का एडमिशन हमने करवा लिया था। उसके साथ मेरा नहीं हुआ था क्योंकि डेट अलग था। तो आज हम लोग जा रहे हैं एडमिशन लेने। अरे यार, तो गाइस चलो चलते हैं। बाहर एडमिशन लेंगे और वो सीसीएल पर हमारा बुक दिया जाएगा। तो वहाँ पर जाने के बाद भी आप लोग को दिखाएंगे। अभी मिल चुका है हमें बुक लाने का परमिशन। अभी हम लोग जाके बुक लाएंगे और काम चल रहा है पूरा ज़ोरों शोरों से। बुक्स मिल चुका है, ये रहा बुक और मम्मी ने यहाँ पर रखवा दे क्योंकि बहुत भारी है। ये रहा कुछ और ये 8 तारीख मिलेंगे। ये हम लोग का हैलाकांदी का सत्संग मंदिर है कॉलेज रोड पर। बहुत सुंदर है, अति सुंदर, अति सुंदर। गाइस, पहले आप लोगों को बता देता हूँ, आप लोगों को क्वालिटी अच्छा नहीं आ रहा होगा कि मेरे का, क्योंकि मेरा जो व्लॉगिंग का फ़ोन है वो मैंने घर पे मम्मी को दे दिया है क्योंकि मम्मी का कुछ काम था, इसलिए मैंने उस दे रखे आगे उसको। और अभी मैं जा रहा हूँ डीएसए फील्ड पर, हैलाकांदी का डीएसए फील्ड पर। वहाँ पर हमारे आ रहे हैं मिनिस्टर सर जी, सीएम हेमंत विश्व शर्मा। हेलीकॉप्टर से लैंडिंग होगा, पापा भी उधर है। तो अभी मैं भी जा रहा हूँ। पापा को मैंने पूछा आना है क्या, और धूप के लिए मैंने लगा दी कैब भी। तो गाइस चलो चलते हैं। गाइस, पापा यहीं पर गई है, मैं पापा को कॉल करूँगा। और यहाँ पर लैंड होने जा रहा है हेलीकॉप्टर। और ये हमारे कांग्रेस भवन, और ये रहा हैलाकांदी का फेमस पुलाव का होटल उषा। गाइस, पापा नीचे और मैं आगे ऊपर वीडियो शूट करने। यहाँ पर आएगा हेलीकॉप्टर और हेलीपैड बना हुआ है। बहुत सारे एसपीजी कमांडोज भी है, साथ ही साथ फॉर्चूनर, इनोवा और वो है पुलिस। अभी यहाँ पर लैंड होने के बाद गाड़ी पे उठेंगे और जाएंगे।
गाइस वो रहे पापा और इतनी देर से खड़े हैं, अभी तक नहीं आए। और अभी किसी के फ़ोन किया उनके फ्रेंड के पास, तो अभी ये आया है कि मतलब करीमगंज से उन्होंने टेक ऑफ किया है, अभी आ जाएंगे। ज़्यादा मिनट नहीं लगेगा, 20 to 30 मिनट्स लगेगा। आने के बाद आप लोग को दिखा। गाइस वो रहा है हेलीकॉप्टर, आप लोग देख सकते हो। वो रहा ऊपर। गाइस ये रहा हेलीकॉप्टर। Oh my God! ऐसे पण चिंता नाही या guys take off. अभी हम लोग घर पे आ चुके हैं और अभी हो रहा है रात के 9 बजे और मैंने ब्लॉग कंटिन्यू नहीं किया क्योंकि ब्लॉग बहुत छोटा हो गया है। तो गाइस आज के लिए आता है, आई होप यू एंजॉयड द ब्लॉग। तो आज के लिए आता है, थैंक्स फॉर वाचिंग, बाय बाय। और आज मैं वही फ़ोन से कर रहा हूँ शूट। और एक साथ मैं आप लोग ये बताना चाहता हूँ, आज हेलीकॉप्टर से हम लोग देखने गए, हेलीकॉप्टर बहुत ज़्यादा मज़ा आया। तो गाइस ऊपर से तो धूल से मुँह भर गया था, कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, पर मज़ा आया। तो गाइस थैंक्स फॉर वाचिंग, बाय बाय। लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब मत करना भूलना। है क्या बोलता था तो वो बाय बाय।